क्या ये क्या बक रहे हो मादरचोद? प्रभु हे हरि राम कृष्ण जगन्नाथ प्रेमानंद, ये क्या हुआ? कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। चलो तुमको पागल कुत्ते का गाड़ी उठा के ले जाएगा, बता रहे हैं हम। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। अभी मैं गाली नहीं दे सकता। नहीं, गाली नहीं देना। अब फैमिली देखती है, वरना मैं ऐसे ऐसे गाली दूं, ऐसे गाली दूं ना, जिंदगी भर याद रखें ये बड़े हुए। अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें एक बार धोखा खा चुका हूँ, दोबारा नहीं खाऊंगा। पहचाना मुझे? अभी मजा आएगा ना भिड़ो। बेलीची नागिन निकाली, मुन्ना बटोळा लागला। बेलीची नागिन निकाली, मुन्ना म्हातारी हो बाई। का कारण नरेंद्र मोदी है। नहीं सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। बेटी चोद के मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था।